व्यू दिखाओ व्यू। जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं ये नहीं पता, मेरा भाई बताएगा। तो गाइस हम लोग सोच के बताऊंगा, क्यों बताऊंगा भाई, क्यों नहीं बताऊंगा। तो भाई हम राज की बात है। तो भाई राज की बात है। और वैसे हम निकल लिए हैं, तैयारी पूरी है। तो ऐसे कहता है तैयार कौन है तू? मैंने कही कहते हैं मैंने कही कहते This name is John Cena. मैं चुपचाप बूटी मार के बैठ गया था। उल्टे को पकड़े पकड़े सिंह पकड़िए। भाई साहब ये पागल हो रखे कुत्तों की तरह बैठे हैं। वीडियो बनाओ। ना वरना को तुम मान जाओ, बैठ जाओ यार, तुमने हद कर दी। शांति ले रहा थोड़ी सी। अब कर, अब करना, अब करना। ये अपना भाईरा मैं अपना भाईरा हेलो ओके भाई। तो भाई निकलने के लिए होली हम रेडी। और ये देखो रिएक्शन अभी ताने चालू होली है तो अभी निकल रहे हम लेंस डाउन के लिए और मिलते हैं रास्ते में, है ना। तो गाइस फाइनली हम निकल लिए हैं डाकोट तक। पहाड़ यहाँ से स्टार्ट हो लिए हैं। बाकी रिएक्शन देख ही रहे हो तुम लोग। कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से चलते रहेंगे। हैं? हाँ पता है। सो गाइस अब व्यू स्टार्ट हो जाएंगे, बने रहना वीडियो में, मजा होगा। व्यू दिखाओ व्यू। तो भाई अभी मैं माइक निकाल के पीछे करूँगा, तो अभी मेरी आवाज़ नहीं आएगी, बाइक की आवाज़ आएगी। एक ही आवाज़ आ सकती है, चाहे मेरी चाहे बाइक की। तो अभी माइक निकाल के पीछे कर रहा हूँ मैं। ओके देखो यहाँ तक केदारनाथ, बद्रीनाथ और पाउरी बेरानी ऐसा ही कुछ नाम है। यहाँ के रास्ते जाते हैं और अभी 39 किलोमीटर रहता है जहाँ पे हमको पहुँचना है। रिएक्शन पूरे मिल रहे हैं पर भाई
और आराम आराम से पहुंच जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Look at the view, guys, bro, crazy.